ओडिशार दुईटी बड़ सहर कटक और भुवनेश्वर रे डीजे बैन एक पुलिस कमिशनर घोषणा करिसेंती जे आपण डीजे जो शब्दयुक्त गाड़ी व्यवहार करें एवं जदि करेंगे 65 डेसिबल कम हम से डीजे हो ना दरकार माइक होता दरकार एवं से पुरातनीय भक्तियुक्त संगीत परिवेशन कराई अनुरोध कर जो पूजा कमिटीर कर्मकर्ता एवं स्थानीय निर्वाचित नेता माने एकाठी होते समस्त अनुरोध कर जो डीजे रा कुप्रभाव मानव सभ्यता पर पड़ुछि और डीजे को लेकिन एवं सारा ओडिशार विभिन्न स्थान में प्रतिक्रिया प्रकाश पाई गंडगोल सृष्टि होछि गोष्ठी गोष्ठी युद्ध होछि एवं आपण देखिए भापुर ब्लॉक नयागढ़ सेठी गोटे गाँव में पाथपुर में बर्तमान पुरुष शून्य हो गलानी एवं सेठी गोटे वृद्ध मध्य डीजे घटना को लेकिन मारपिट रे मृत्युवरण करिसेंती। कोणार्क रे 3 जन युवक सांघातिक भाव में आघात होती डीजे गाड़ी लगिगला इलेक्ट्रिक तार रे कामाख्यानगर में मध्य सेमती गाड़ी जाऊँगी लगिगला इलेक्ट्रिक तार तापरे भद्रक रे मध्य गला वर्ष जने 14 वर्ष बालकर मृत्यु होती डीजे गाड़ी इलेक्ट्रिफिकेशन लगिकी तेणु ये जो अधिक मात्रा आग्रह युवक मान भीतर प्रकाश पाँच क्षणिक आनंद उपभोग करने शब्दर ताले ताले नृत्य करने यह कौन एक समृद्ध सुस्थ भविष्य को तैयारी कर नहीं माने शिक्षित समाज चिंतित बुद्धिजीवी मान चिंतित किंतु अन्य पक्षे पेट पाटना को दुहाई दे अनेक जो मैंने बंचुंट डीजे गाड़ी करिसेंती लेजर लाइट करिसेंती लेजर लाइट रास्तार गला बेलू जो मैंने पथिक अच्छा से माने तो हैरान होती आखि जड़का हो जाऊँगी आउ जो मैंने दर्शक मैंने अच्छा से पाखे अच्छा सी सीना क्षणिक सुख अनुभव कर सर्वाधिक असुविधा शरीर उपर कौटि ना कौटि पड़ुछि से माने जदि चिकित्सक को पचारे ता निश्चित से कथा जानीपर बा परिवेशविद मैंने कहते जे केवल मानव सभ्यता नुह जीव जगत शब्द एवं आलोकर कुप्रभाव असुविधा सृष्टि कर आपड़ जानती ये जो प्रचंड शब्द आलोक रे त्राही त्राही डाकती जीव जीव माने पक्षी पशु पक्षी माने ता सत्वे आमे आम भितर अहेतुक बा अधिक भाव में आग्रह सृष्टि होछि सचेतनता कम सृष्टि होछि अनेक शिक्षित ओडिशार अछंती अनेक युवक अछंती समस्ते पाठ पढ़ी किंतु परिवेश संबंधी की प्रभाव पड़ो शब्द आ वायु रे से कथा को शब्द रे कौन प्रभाव पड़ो वायु रे जल रे कौन प्रभाव पड़ो से कथा को आमे कहीं दृष्टि दौना जो अत्यधिक भाव में मूर्ति जो विसर्जन होता नई रे तार जो रासायनिक जिनिस नदी रे भासी जाऊला से समस्ते सजग होगापी पुलिस निवेदन करुच्ची पुलिस बारंबार निवेदन करने दरकार ता सत्वे कहीं कौटि ना कौटि आप देखिए डीजे बाजुची ये नेगोसिएशन हो जाऊँगी तेणु पुलिस ए क्षेत्र में टिके कड़ाकड़ी हवा दरकार एवं बारंबार सचेतनता सृष्टि करने दरकार पुलिस कौन सब व्यस्त रोचंती कि फ्री समय ये सब जनसचेतनतामूलक कार्य करें तेबे या व्यतीत आप देखिए ये जो पर्व आसीगला माने पार्वण ऋतु आसीगला या पर आरंभ हो यात्रा ऋतु यात्रा चलो यात्रा रे माइक रे डीजे जदि बाजुन माइक रे एक साउंड दे दउछन इको दे दउछन आइला रे खाइला रे एते मात्रा रे बढ़ुछि जे माने साधारण रे लोके हंतसंत हो जाउछन आ सी पुणी दिन राति बाजुछि तांकर प्रचार पाई तेणु से पुलिस सजग होई तांकु बारंबार सचेतनता करंतु या व्यतीत गोटे पक्षे जो जीव जगत एवं सारा मानव सभ्यता प्रति जो आशंका आतंक सृष्टि होती डीजे बाबद ताहा आपण माने कौन चलई रखिए ना बंद करेंगे एक भल कर भावतु। धन्यवाद।